بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انٹروڈکشن ٹو ٹوپولوجیکل اسپیس میں نے پوائنٹ پوائنٹ دس دس منٹ کی ویڈیو ڈال کے کمپلیٹ کروایا تھا. آج میرا ارادہ ہے کہ ایک ہی ویڈیو میں کوئی ہاف یا کمپلیٹ جتنی ٹوپولوجی آج ہو سکے, مطلب ایک ویڈیو میں سارا کانسیپٹ اکٹھا دے دیا جائے. زیادہ سے زیادہ کانسیپٹ تو میں نے دے ہی دیا تھا. تو دیکھیں آج وہی جو میں نے ون ون پارٹس بنائے تھے اسی کو آج کمپلیٹ کرنا ہے ان ون ویڈیو. اور لیٹ اسٹارٹ. یا کنا بھی ہوئی یا کنا سائن, یا اللہ ہم تجھ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اللہ پاک کے مبارک نام سے اسٹارٹ کرتے ہیں. الرحمن الرحیم. انٹروڈکشن ٹو ٹوپولوجی کیا ہے؟ ٹوپولوجی از دا برانچ آف پیور میتھمیٹکس. دا ورڈ ٹوپولوجی از کمپوزڈ آف ٹو ورڈس. اب یہ ٹوپولوجی اسٹارٹ کیسے ہوئی تھی؟ ٹوپولوجی وائل ڈوئنگ اسپیس ریزرچ اباؤٹ ٹو اسٹڈی سرفس آف دا اسپیس سبجیکٹس, دیٹ واز دا اسٹارٹنگ آف ٹوپولوجی. ایکچولی اسپیس کے آبجیکٹ کو اسٹڈی کرنا تھا, تب ٹوپولوجی کا اسٹارٹ ہوا تھا. یہ سبجیکٹ ہے, برانچ ہے پیور میتھمیٹکس کی. ایک پیور کی ایک پوری ایک برانچ ہے میتھمیٹکس کی. ٹوپولوجی از کمپوزڈ آف ٹو ورڈس. ٹوپ مینس ٹوسٹنگ انسٹرومنٹ اینڈ لوگی از اے لیٹن ورڈ مینس انالیسس. ٹوسٹنگ انسٹرومنٹس کا انالیسس کرنا وہی ٹوپولوجی ہے. دا وے ان وچ پارٹس آف سم تھنگ آر ارینجڈ آر ریلیٹڈ. It is really very important to view a microscopic level structure of small units to understand relation between small units with each other. ek dusre ke sath small units ka study karna, understand karna, wahi topology hai. aapne dekha hoga ki jis tarah maine chote chote parts karwaye the ki wo ek collection of subsets, uske next uske subsets pe hi kabhi set ke x pe subsets pe aur kabhi topology ke subsets pe wo different properties agar satisfy kar de to usko ek naya naam de diya gaya. ڈیفینیشن ٹوپولوجی ان میتھمیٹکس کمپرائزڈ آف ٹو تھنگس. دو چیزیں ٹوپولوجی میں مین ہوتی ہیں, وہ کیا ہوتی ہیں؟ ایکس از نان ایمپٹی سیٹ. کوئی سیٹ ایکس لیا جاتا ہے اور اس سیٹ ایکس کے سب سیٹس کا ایک ایسا کلیکشن لیا جاتا ہے جس میں وہ تین پراپرٹیز اگر سیٹسفائی کر جائیں تو اس کلیکشن کو کہیں گے وہ ٹوپولوجی ہے. کلیکشن آف سب سیٹس آف ایکس ہوتا ہے ٹا, اسے ٹا سے ڈینوٹ کیا جاتا ہے اور ایکس ہمارا نان ایمپٹی سیٹ ہوتا ہے. ٹوپولوجی کا اسپیس. ٹوپولوجی از جنرلائزیشن آف میٹرک اسپیس. ڈیفینیشن کیا ہے؟ لیٹ ایکس بی اے نون, اینڈ یہ ٹوپولوجی کی ڈیفینیشن ہے. لیٹ ایکس بی اے نون ایمپٹی سیٹ اینڈ ٹا وی دا کلیکشن آف سب سیٹس آف ایکس. جو ایکس بھی ہمارا ایک نون ایمپٹی سیٹ ہو اور ٹا ایک ایسا کلیکشن سب سیٹس آف ایکس ہو, دین ٹا از کالڈ اے ٹوپولوجی آن ایکس. جو کلیکشن آف سب سیٹس آف ایکس ہے ٹا, اس ٹا کو کہیں گے وہ ٹوپولوجی ہے سیٹ ایکس پہ. اف فالوئنگ ایگزیمز آر سیٹسفائی, اگر یہ تین ایگزیم صرف یہ تین پراپرٹیز ہی اگر سیٹسفائی کر جائیں تو اس کلیکشن کو کہیں گے وہ سب سیٹس. وہ کلیکشن ہونا کیسا چاہیے؟ جو ہم سب سیٹس آف ایکس کا کلیکشن لیں گے اس میں یہ ہونا چاہیے کہ فائنڈ ایکس آر ان ٹا, ایک ایمپٹی سیٹ اور سیٹ پورا, جو بھی سیٹ جس پہ ٹوپولوجی ڈیفائن کرنی ہے وہ سیٹ اور ایمپٹی سیٹ ٹا میں بلونگ کرنے چاہیے, پہلی پراپرٹی. دوسری کہ جو آپ نے کلیکشن سب سیٹ آف ایکس لیا ہے اس میں آربیٹری یونین آف ممبرز آف ٹا بلونگس ٹو ٹا. جو ٹا کے جو کلیکشن آپ نے لیا ہے ان کے ممبرس کا اگر میں یونین کروں وہ بھی اسی کلیکشن سے بلونگ کرنا چاہیے. ایگزامپل سے زیادہ کلیئر آ جائے گا سمجھ. فائنائٹ انٹرسیکشن آف ممبرز آف ٹا بلونگس ٹو ٹا. اگر میں کسی بھی دو ممبر جو کلیکشن لیا ان کے ممبرس کا اگر میں انٹرسیکشن کروں وہ بھی اسی کلیکشن سے بلونگ کر جائے, اور یونین کروں وہ بھی اسی کلیکشن سے بلونگ کرے, اور اس کلیکشن میں فائی اور ایکس وہ جو سیٹ ایکس ہے جس پہ ٹوپولوجی ڈیفائن کی جائے وہ بھی اسی سیٹ ایکس میں ہے, تو ایسے اگر یہ تین پراپرٹی اگر سیٹسفائی کرتی ہیں, آربیٹری یونین, فائنائٹ انٹرسیکشن اینڈ فائنائٹ بلونگس ٹو ٹا, اگر یہ تین ایسے سیٹسفائی کرتے ہیں تو ایسے کلیکشن کو کہیں گے وہ ٹوپولوجی ہے. دین ٹوپولوجی فارمز اینڈ پیئر ایکسٹا. جو یہ پیئر ہوتا ہے جس طرح میٹرک اسپیس میں ہوتا ہے, دین پیئر ایکسٹرا از کالڈ ٹوپولوجیکل اسپیس. دین اس پیئر کو کہیں گے ٹوپولوجیکل اسپیس ہے, جس طرح وہ ایکس میں میٹرک ہے اور جو ایکس اور ڈی ڈیفائن ہوتا ہے میٹرک اسپیس ہوتی ہے. سملرلی ہیئر ایکسٹرا از اے ٹوپولوجیکل اسپیس. پیئر فارم میں ہے تو ٹوپولوجیکل اسپیس ہے, ایکس ہے تو وہ ٹوپولوجی ہے. اور یہ ٹوپولوجی کی ڈیفینیشن کلیئر آئی تھنک ہوگی ہوگی. فائنائٹ ایکس ہونی چاہیے, آربیٹری یونین اینڈ فائنائٹ انٹرسیکشن آف ممبرز آف ٹا بلونگس ٹو ٹا. فائنائٹ کا ورڈ ٹوپولوجی کا مطلب یہ ہوتا ہے, ٹوپولوجی میں فائنائٹ کا ورڈ کا مطلب زیادہ تر یہی ہے کہ فائنائٹ کا مطلب وہ جو ممبرس پہ جو بھی آپ انٹرسیکشن کر رہے ہیں, یونین کر رہے ہیں, وہ ٹوپولوجی کا ہی آنسر آنا چاہیے. تو وہ فائنائٹ انٹرسیکشن یا فائنائٹ یونین کو سیٹسفائی کرتا ہے. اس کا دیکھیں ود ایگزامپل ٹوپولوجی. فار ایگزامپل مجھے ایک سیٹ دے دیا گیا سیٹ ایکس. اب میں نے یہ بتانا ہے کہ کیا یہ اس پہ جو میں سب سیٹس لیے ہیں, دین کنسیڈر کلیکشن, کنسیڈر کریں کلیکشن فائی لیا ایکس لیا اینڈ سیٹ اے اینڈ بی سی.
अब देखना है कि ये मेरी जो मैंने कलेक्शन ऑफ सबसेट्स ऑफ एक्स लिया है, क्या ये मेरी टोपोलॉजी है? एम्प्टी सेट इज सबसेट ऑफ ईच एंड एवरी सेट सेट एक्स इटसेल्फ। इसका सबसेट ए भी है और सबसेट बी भी इसका सबसेट ही है। मैंने सबसेट का एक ऐसा कलेक्शन लिया, उसको टा का नाम दिया। अब चेक करना है कि ये टोपोलॉजी है या नहीं। टोपोलॉजी की फर्स्ट ऑफ ऑल कंडीशन थी कि फाइन एन एक्स बिलोंग्स टू टा करने चाहिए, फायर एक्स मौजूद है, जी थी ठीक है मौजूद है, तो ये मेरी टोपोलॉजी फर्स्ट एक्सियम सेटिस्फाई हो गया। सेकंड था यूनिट ऑफ ओपन सेट्स इन टा, अगर किसी भी सेट का यूनिट करूँ तो क्या सेट में मौजूद है? फाइव एक्स का यूनिट करें तो एक्स आएगा, वो सेट में ही है। अगर इन दोनों सेट का मैं यूनिट करूँ तो एक्स आएगा, मतलब ए बी सी वो सेल्फ एक्स ही आ गया। अगर मैं इन दोनों का यूनिट करूँ तो एक मतलब वो इसी सेट में बिलोंग कर रहा है, मतलब यूनियन तो किसी भी सेट का, इस कलेक्शन में किसी का भी मैं यूनियन करूँ तो इस सेट से बिलोंग कर रहा है, तो ये मेरी हो गई सेकंड एक्सियम। थर्ड है इंटरसेक्शन, अब दोनों का इंटरसेक्शन करें, कुछ भी कॉमन या एम्प्टी आएगा। इन दोनों का इंटरसेक्शन करने से ये तो पूरा ए बी सी है और यहाँ ए है, तो ए आ जाएगा, इंटरसेक्शन भी सेट से बिलोंग कर रहा है, और ये तो ये थर्ड एक्सियम भी इसका सेटिस्फाई हो गया। आर थ्री एक्सियम्स आर सेटिस्फाइड हैं, स्टार इज अ टोपोलॉजी ऑन सेट एक्स। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नॉट लेट एक्स बी एनी सेट एंड पी ऑफ एक्स कॉल पावर सेट ऑफ एक्स। ये पावर सेट का कॉन्सेप्ट एट क्लास का है, अगर नहीं भी अगर आप याद तो आप देख लें, छोटे लेवल एट क्लास का जाके देख लें पावर सेट ऑफ एक्स क्या होता है। कंसिस्टिंग ऑफ ऑल सबसेट्स ऑफ एक्स, जो पावर सेट होता है वो कंसिस्टिंग ऑफ ऑल सबसेट्स ऑफ एक्स होता है, इज अ टोपोलॉजी ऑन एक्स, इट इज कॉल्ड डिस्क्रीट टोपोलॉजी डिनोटेड बाय टी। अगर मैं कोई टा में ऐसा कलेक्शन लूँ कि उसके सेट कोई भी सेट दिया उसके तमाम पावर सेट ले लूँ, तो जो कलेक्शन होगा उस वो कलेक्शन का एक नया नाम है डिस्क्रीट, उस टोपोलॉजी तो होगी वो डिस्क्रीट टोपोलॉजी होगी, डिनोटेड बाय कैपिटल डी से उसे डिनोट किया जाता है। द कलेक्शन कंसिस्टिंग ऑफ सेट एक्स एंड एम्प्टी सेट, ऐसा कलेक्शन जिसमें सेट एक्स एंड एम्प्टी सेट ओनली इज, जिसमें सिर्फ फाइव और एक्स ही अगर मैं दो लूँ, वो भी मेरी टोपोलॉजी की तीन कंडीशंस को सेटिस्फाई करेगा, तो वो फाइव और एक्स ही अगर सिंपल आ जाए तो वो भी मेरी एक टोपोलॉजी होती है, उसका टोपोलॉजी का नाम इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी होता है, और इंडिस्क्रीट को ट्रिवल टोपोलॉजी भी कहते हैं, और डिनोटेड बाई आई या फिर समटाइम आई एंड डी टी लिखा जाता है, इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी को डिनोट करता है या आई से डिनोट किया जाता है, और ये इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी होती है, इसको ट्रिवल टोपोलॉजी भी का नाम दिया जाता है। फाइव या एक्स ही अगर कलेक्शन मैंने टाक ऐसा कलेक्शन लिया जिसमें एम्प्टी सेट फाइव दो ही मेम्बर्स हैं, यूनियन करें वो भी सेट में आ रहा है, इंटरसेक्शन करें वो भी सेट में आ रहा है, ये भी तो मेरी तीन टोपोलॉजी के एक्सियम्स को सेटिस्फाई कर रहा है। अगर मैं सेट और एक्स और एम्प्टी सेट ले लूँ ये भी सेटिस्फाई करेगा, तो ये भी मेरी टोपोलॉजी हो जाएगी, तो टोपोलॉजी होगी, और इस टोपोलॉजी खास टोपोलॉजी का नाम होगा इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी या ट्रीवेल टोपोलॉजी, और डिस्क्रीट जिसमें तमाम सबसेट ऑफ एक्स आ जाता है, मतलब पावर सेट ऑफ एक्स, इस टोपोलॉजी का नाम नॉन ट्रीवियल टोपोलॉजी होता है या डिस्क्रीट टोपोलॉजी भी कहते हैं। इसके पहले मैं ये कहूँगी कंपेरिजन ऑफ टू टोपोलॉजी को कैसे कंपेयर किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने दो टोपोलॉजीज टा वन एंड टा टू, दो एक सेट एक्स की दो टोपोलॉजीज ली हैं, ऐसा कलेक्शन लिया जो तीन एक्सियम्स टोपोलॉजी के सेटिस्फाई करता है, तो वो आर टू टोपोलॉजी और सेम सेट एक्स, एक ही सेट की दो टोपोलॉजीज मैंने ली हैं। इफ आइदर टा वन कंटेन्स टा टू, या तो फिर टा वन कंटेन करेगी टा टू को, या टा टू मतलब सेकेंड टोपोलॉजी कंटेन्स करेगी टा वन को, दैट इज टा वन इज कंटेन्ड इन टा टू, या फिर टा टू कंटेनिंग टा वन, ये दोनों में से एक एक्सियम तो सेटिस्फाई होगा ही। अगर मैंने दो टोपोलॉजीज डिफाइन किए सेम सेट एक्स पे, तो एक टोपोलॉजी दूसरी को कंटेन करेगी या दूसरी पहले को कंटेन करेगी। अगर पहली दूसरी को कर रही है तो पहली क्रोसर या वीकर टोपोलॉजी का नाम दिया जाएगा, अगर जो जिसमें कंटेन हो रही है ये फाइनर या स्ट्रोंगर होगी, इस दूसरी में ये कंटेन करती है, अगर ऐसा है तो यहाँ ये क्रोसर होगी और या वीकर होगी, और ये मेरी फाइनर या स्ट्रोंगर होगी। ये एमपीपीएससी के एमसीक्यूज आया हुआ था स्ट्रोंगर या वीकर टोपोलॉजी क्या होता है, अगर इस तरह एमसीक्यूज दिए हुए थे और पूछा हुआ था कि टा टू यहाँ पे क्रोसर है या वीकर है, या फिर टा वन स्ट्रोंगर है या फाइनर है, ये एमसीक्यूज आया हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट कंपेरिजन ऑफ टू टोपोलॉजी को कैसे कंपेयर करते हैं, जिसमें वो कंटेन करती है वो स्ट्रोंगर होती है, जो कंटेन करती है वो मतलब जो होती है वो फिर वीकर या क्रोसर होता है। फॉर एग्जांपल ये एग्जांपल मैंने साथ साथ दी हैं हर कॉन्सेप्ट के साथ, ताकि आपको एग्जांपल से ज़्यादा अच्छा क्लियर हो सकता है। लेट एक्स इज इक्वल टू ए बी सी, तीन एलिमेंट्स हैं, एंड पावर सेट इसके तीन एलिमेंट्स का मैंने पावर सेट लिए, तीन एलिमेंट्स हैं, तो टू रेज टू पावर थ्री इज इक्वल टू एट, इसके एट सबसेट्स बनेंगे। पी ऑफ एक्स फाइव एक्स आएगा, सिंगल टे सेट ए बी सी, ए बी बी सी एंड ए सी, नेक्स्ट तीन इकट्ठे आ जाएंगे, तो काउंट करें 1 2 3 4 5 6 7 8, एट ये मेरे पावर सेट ही बन गया, और ये मेरा
कलेक्शन जो है वो टोपोलॉजी है, टा बनाते हैं इसको। तो इस कलेक्शन में से मैंने टोपोलॉजी टा वन डिफाइन इस तरह की, ये पावर सेट थे, ये पावर सेट थे। तो मैंने पावर सेट में से ऐसा कलेक्शन एक फाइव उठा लिया, एक्सेप्ट क्योंकि पहला एग्जाम तो सेटिस्फाई करेगा टोपोलॉजी का। अगर मैंने इसको कलेक्शन सबसे जो पैक्स लेना है तो टोपोलॉजी बनानी है तो फाइव एक्स तो फर्स्ट एग्जाम तो सेटिस्फाई करेगा ही। नेक्स्ट मैंने ए बी इसमें से कलेक्शन उठाया तो इंटरसेक्शन करें एक्स आएगा, और इंटरसेक्शन करें ए बी और यूनियन करें तो एक्स आ जाएगा, ये टोपोलॉजी है मेरी। एक मैंने कलेक्शन ऐसा उठाया जिसमें बी है, ए बी एंड बी सी और एक्स, और देखें क्या ये टोपोलॉजी है। दोनों का यूनियन करें ए बी, दोनों का इंटरसेक्शन करें तो बी, और इन दोनों का यूनियन करें तो ए बी सी एक्स है, और दोनों का इंटरसेक्शन करें तो बी, वो भी इधर मौजूद है। मतलब किसी भी सेट का मैं यूनियन इंटरसेक्शन करूं वो भी इस टोपोलॉजी में है। इसी पावर सेट ऑफ एक्स में से मैंने दो टोपोलॉजीज डिफाइन किए। अब मैंने चेक करना है कौन सी क्रोसर है कौन सी फाइनर है। अब देखिए टा वन छोटी है तो वो टा वन इज कंटेन्ड इन टा टू, क्योंकि ए बी इधर मौजूद है तो टा वन कंटेन करती, इस कंटेन्ड इन टा टू मतलब टा टू कंटेन करती है टा वन को। हेयर टा वन इज वीकर और कोर्सर देन टा टू, टा टू इज फाइनर और स्ट्रोंगर देन टा वन। आई थिंक समझ आ गई होगी, टा टू जो है फाइनर या स्ट्रोंगर है, क्योंकि टा टू जो कंटेन करती है टा वन को तो मेरी टा टू स्ट्रोंगर फाइनर होगी और टा वन वीकर या क्रोसर का नाम भी इसे दिया जाता है, वीकर कह देंगे या कोर्सर कह देंगे। वर्ड कोर्सर आ गया तो घबराना जाना कि ये क्या वर्ड है ये क्या, तो वीकर बड़ा था स्ट्रोंगर पड़ा, कोर्सर तो पड़ा ही नहीं है। कोर्सर वीकर को ही नाम दिया जाता है, टावन वीकर को ही कोर्सर कहा जाता है, और फाइनर को स्ट्रोंगर, स्ट्रोंगर कहीं या फाइनर कहीं एक ही वर्ड है। टोपोलॉजी की डेफिनेशन कॉन्सेप्ट एंड स्टार्ट हो गया है तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया जाए। ये मैंने बता दिया डिस्क्रीट इंडिस्क्रीट टोपोलॉजीज क्या होती हैं। इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी इज द स्मॉलेस्ट टोपोलॉजी, इंडिस्क्रीट जिसमें फाइव और एक्स ही होता है वो हमारी स्मॉलेस्ट टोपोलॉजी होती है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है स्मॉलेस्ट टोपोलॉजी कौन सी होती है, फाइव और एक्स जिसको कंटेन करने वाली टोपोलॉजी को नाम दिया जाता है इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी, और वो मेरी स्मॉलेस्ट टोपोलॉजी होती है। डिस्क्रीट टोपोलॉजी इज द लार्जेस्ट, क्योंकि ये सारे पावर सेट पर मुश्तमिल होती है, तो इस वजह से ये मेरी लार्जेस्ट टोपोलॉजी होती है। फोर्थ इंटरसेक्शन ऑफ टू टोपोलॉजी इज आल्सो टोपोलॉजी, दो टोपोलॉजी का इंटरसेक्शन करें तो वो भी मेरी एक टोपोलॉजी आती है। इस तरह ये दो टोपोलॉजीज थी, दोनों का इंटरसेक्शन करें तो ए बी फाइव एक्स आएगा, तो ये भी तो मेरी एक टोपोलॉजी है, दोनों का इंटरसेक्शन करेंगे तो एक टोपोलॉजी आती है। यूनियन ऑफ टू टोपोलॉजीज इज नॉट नेसेसरी अ टोपोलॉजी, अगर दो यूनियन कर लूँ मैं दोनों को इकट्ठा करूँ तो लाजमी नहीं कभी, हाँ तो टोपोलॉजी बन जाएगी लेकिन लाजमी नहीं हर दफ़ा वो टोपोलॉजी बने। यूनियन ऑफ टू टोपोलॉजीज नॉट इक्वल टू अ थर्ड एनिमल टोपोलॉजी, मेंबर ऑफ टोपोलॉजी आर कॉल्ड ओपन सेट्स, जो टोपोलॉजी के मेंबर्स होते हैं उसे ओपन सेट कहा जाता है। फाइव इज एन ओपन सेट ऑफ दिस टावन, ए बी इज ओपन सेट इन टावन, मेंबर्स ऑफ दिस टोपोलॉजी आर कॉल्ड ओपन सेट्स। एग्जांपल देखें, लेट एक्स इज इक्वल टू ए बी, दो एलिमेंट्स कंटेन करता है सेट एक्स एंड फाइव ए एक्स है, इज द टोपोलॉजी ऑन एक्स एंड ओपन सेट्स आर, इसके ओपन सेट्स क्या बनते हैं फाइव एक्स और इसके ओपन सेट्स हैं, मेंबर्स ऑफ दिस टा इज कॉल्ड द ओपन सेट्स। ओपन सेट क्या होता है ये हो गया। नेक्स्ट है क्लोज सेट, लेट एक्स टा बी अ टोपोलॉजी का स्पेस एंड ए इज कंटेन्ड इन एक्स, कोई एक सेट एक्स का उसका एक सबसेट ले लें, ए इज सेट टू बी क्लोज्ड। अब ओपन क्या होता है वो बताया था, मेंबर्स ऑफ टा कॉल द ओपन सेट्स, एंड क्लोज सेट क्या होता है कोई सेट सबसेट लें और एक्स का इफ एंड ओनली इफ ए कम्प्लीमेंट इज ओपन, उसका कम्प्लीमेंट लें उस सबसेट का जो सेट एक्स का मैंने सबसेट लिया, उस सबसेट का अगर कम्प्लीमेंट भी ओपन होता है, ओपन का मतलब वो टोपोलॉजी का मेंबर हो जाए, तो उस सबसेट को कहेंगे कि वो मेरा क्लोज सेट है। एग्जांपल देखें, लेट एक्स इज इक्वल टू ए बी एंड आ फाई ए एक्स है, फाई कम्प्लीमेंट, अब इसका अगर मैं फाइव का कम्प्लीमेंट करूँ, फाइव का कम्प्लीमेंट का मतलब उसके एक्स में से माइनस कर दूँ, एक्स माइनस फाइव इज इक्वल टू एक्स ही आ जाएगा, एक्स का कम्प्लीमेंट एक्स माइनस एक्स इज इक्वल टू फाइव आ गया, और ए का कम्प्लीमेंट एक्स माइनस ए इज इक्वल टू तो वो बी आ जाएगा, मतलब एक्स में से ए निकालें तो वो बी आएगा। तो अब ये मेरा जो है फाइव एक्स ए, ये मेरा क्लोज सेट है, अगर मैं सारे ये क्लोज सेट को मैं एक सेट में क्लोज्ड कर लूँ तो ये फाइव एक्स और ए, ये मेरे, ये देखें आप, ये ओपन भी हैं और क्लोज्ड भी हैं, ऐसा ये कलेक्शन था। नंबर ऑफ ओपन सेट्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ क्लोज, जितने ओपन होते हैं उतने ही क्लोज सेट होते हैं,
ये हमेशा इक्वल होते हैं, ऑलवेज इक्वल नंबर ऑफ ओपन सेट्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ क्लोज सेट्स. फॉर एग्जाम्पल एस इज इक्वल टू ए बी सी एंड टावर एंड मैंने कलेक्शन लिए यूनिट एसी में इंटरसेक्शन करें वो बी सी से मौजूद हैं, तो ये मेरे टावर एक टोपोलॉजी और टावर टू दूसरी टोपोलॉजी ली है. अभी लास्ट टाइम ली थी, दोनों का यूनियन करें तो वो भी एक मेरी टोपोलॉजी बनती है. लेकिन दोनों का इंटरसेक्शन करूँ, मतलब दो टोपोलॉजी का इंटरसेक्शन का मतलब उनके मेम्बर्स का इंटरसेक्शन. जिस तरह अब यहाँ पे एक मेम्बर था जो टोपोलॉजी नहीं बन रहा, फिर मैं इंटरसेक्शन किया किसका, बी सी और इसका और इस मेंबर का. जब मैं इंटरसेक्शन करती हूँ तो सेट बी आता है. बी डज नॉट बिलोंग टू दिस टोपोलॉजी, तो बी तो ना ही इस सेट में है ना ही इस सेट में है, किसी ये ओपन मेरा है ही नहीं, तो मेंबर ये मेंबर किसी टोपोलॉजी का है ही नहीं. तो इंटरसेक्शन करें दो टोपोलॉजीज का लाजमी नहीं है वो टोपोलॉजी बने, बट अगर मैं यूनियन करती हूँ तो वो टोपोलॉजी बनती है. देखिए यूनियन लिया था तो ये मेरी टोपोलॉजी बनती है. देखिए इंटरसेक्शन करें तो फाई आएगा, इनका मैं यूनियन करूँ तो सेट एक्स आ जाएगा, इन दोनों का यूनियन करूँ तो भी सेट एक्स है, इंटरसेक्शन दोनों का करूँ तो वो बी आ जाएगा. मतलब वो तो मेरी फिर बनेगा ही नहीं, वो टोपोलॉजी इंटरसेक्शन करें तो वो टोपोलॉजी नहीं बनती. तो ये मेरी टोपोलॉजी नहीं है, इंटरसेक्शन नॉट टोपोलॉजी, इंटरसेक्शन होल्ड नहीं करता. ये मेरी यूनियन ऑफ टू टोपोलॉजीज इज नॉट नेसेसरी टोपोलॉजी. यूनियन करें तो लाजमी नहीं कोई टोपोलॉजी बनेगी, इंटरसेक्शन करें तो टोपोलॉजी, दो टोपोलॉजीज का इंटरसेक्शन करें, टोपोलॉजीज का इंटरसेक्शन का मतलब टोपोलॉजीज के मेंबर्स का इंटरसेक्शन करो तो टोपोलॉजी बन जाती है. बट यूनियन के मेंबर्स का यूनियन टोपोलॉजी के मेंबर का यूनियन करो तो वो टोपोलॉजी नहीं बनती, लाजमी नहीं है हर बार बने. तो ये हो गया, यूनियन किया था टोपोलॉजी नहीं बनी, उसके बाद का ये प्रूफ था. ओपन सेट बता दिया था कि मेंबर ऑफ टोपोलॉजी आर कॉल्ड ओपन सेट्स, ये मेरे ओपन सेट्स हैं. क्लोज सेट किनका कंप्लीमेंट करें और एक सेट में क्लोज कर दें, तो मेरे क्लोज सेट हैं ये सारे ये, मतलब 2, 3, 4 भी क्लोज हैं. मतलब ये अगर एक्स ये लें और पावर सेट में से एक ऐसा कलेक्शन डाल लिया मैंने, उनके ये ओपन मेंबर्स ऑफ टार्ड ओपन सेट्स एंड क्लोज सेट क्या था, उनके ये जो ओपन सेट्स हैं उनका कंप्लीमेंट एक्स में से इनको निकाला. एक्स जिस तरह यहाँ ओपन सेट 1 है, एक्स माइनस 1 करेंगे तो एक्स के अंदर 1, 2, 3, 4 एज 1 निकालेंगे तो 2, 3, 4 बचेगा. 2 का कंप्लीमेंट करेंगे, एक्स माइनस 2 करेंगे तो 1, 3, 4 ये मेरा क्लोज सेट है. और 1, 2 मतलब एक्स में से 1, 2 निकालें तो 3, 4 ये मेरा क्लोज सेट है. एक्स में से एक्स को निकालेंगे तो एम्प्टी साइम्पिटस इज आल्सो अ क्लोज सेट. 5 कॉम्प्लीमेंट एक्स माइनस 5 इज इक्वल टू एक्स, ये भी मेरे क्लोज सेट है. ये सारे मेरे क्लोज सेट्स हो गए, क्लोज सेट ओपन सेट हो गया. नेबरहुड ऑफ अ पॉइंट का क्या मतलब होता है, आर सुपर सेट्स ऑफ ओपन सेट्स ऑफ अ पॉइंट से और नेबरहुड ऑफ अ पॉइंट. एक पॉइंट का नेबरहुड का क्या मतलब होता है कि आर नेबरहुड्स ऑफ ए एंड डिनोटेड बाय एन ऑफ एक्स, नेबरहुड को एन ऑफ एक्स से डिनोट किया जाता है. आर सुपर सेट्स ऑफ ओपन सेट्स के सुपर सेट्स को नेबरहुड कहते हैं, और नेबरहुड एक पॉइंट का होता है उसे एन ऑफ एक्स से डिनोट किया जाता है. एग्जाम्पल से ज़्यादा अच्छा क्लियर होगा, लेट एक्स इज इक्वल टू ए बी सी, इसके अंदर 3 एलिमेंट्स हैं ए बी सी एंड टावर जो है वो मैंने लिया फाई ए बी बी एक्स लिया है. ये भी एक मेरी टोपोलॉजी है, इज अ टोपोलॉजी ओवर एक्स, ये एक्स पे एक टोपोलॉजी है, ये कलेक्शन मेरा टोपोलॉजी है. फाइंड नेबरहुड एट पॉइंट पी पे, मैं बी पे मैंने ये फाइंड करना है. नेबरहुड सी जो सेट एक्स होता है उसी पॉइंट पे नेबरहुड चेक किया जाता है. अब एन ओ बी मैंने फाइंड करना, मतलब नेबरहुड एट पॉइंट बी फाइंड करना. टू फाइंड नेबरहुड ऑफ अ पॉइंट वी विल टेक ओपन सेट्स कंटेनिंग बी, हम ऐसे ओपन सेट्स लेंगे जो उस पॉइंट बी को कंटेन करेंगे. विच आर नेबरहुड एट पॉइंट, अगर बी चेक करना है, बी देखें आप किस किस में किस ओपन सेट में कंटेन करता है, तो बी में कंटेन करता है और एन ओ बी इस ओपन सेट में कंटेन करता है. सेट एक्स में तो ऑलवेज कंटेन करेगा ही करेगा, बाकी ओपन सेट को फाइंड एक्स को छोड़ के बाकी किस पे कंटेन करा, बी और ए बी सुपर सेट्स ऑफ बी आर. अगर सुपर सेट एन वन एक मेरा नेबरहुड बना बी और एन टू एक मेरा नेबरहुड बना ए बी विच इज़ कंटेन्ड इन एक्स, वो एक्स में ये ओपन सेट्स कंटेन भी करते हैं क्योंकि सबसेट ऑफ एक्स में कंटेन करते ही हैं. अब देखिए दो नेबरहुड्स हो गए एन थ्री सेट एक्स इट सेल्फ एन फोर एक सबसेट एक्स का ऐसा भी बन सकता है जिसमें यहाँ भी बी सी कंटेन करेगा. इन सारे जो हैं जिस जिस में ये कंटेन कर रहा है उस सारे का अगर मैं कलेक्शन लूँ तो वो मेरा नेबरहुड एट पॉइंट बी हो जाएगा. जिस जिस सबसेट में सबसेट ऑफ एक्स में वो पॉइंट कंटेन करेगा वो जो मेरा कलेक्शन होगा वो नेबरहुड एट पॉइंट बी होगा. नेबरहुड का मतलब जो ओपन सेट्स में जिस जहाँ जहाँ वो बी पॉइंट कंटेन करेगा वो नेबरहुड ऑफ अ पॉइंट हो जाएगा. लिमिट पॉइंट का होता है, लेट एक्स स्टार बी ए टोपोलॉजिकल स्पेस एंड ए
is subset of x a point which is belong to set x. वो जो set x जिस पर topology define की गई है वहाँ से belong करता है but does not belong to subset. जो आपने subset लिया उससे belong नहीं करता but topology से belong करता है तो वो जो point होगा वो मेरा limit point होगा. फॉर एग्जाम्पल ये मेरी एक टोपोलॉजी है, ग्राफिकली अप्रोच देखेंगे एक्स्ट्रा मेरी एक टोपोलॉजी है और ये सबसेट ऑफ एक्स लिया है. अब ऐसा एक पॉइंट लिया है जो टोपोलॉजी का मेंबर तो है बट वो सबसेट का मेंबर नहीं है, तो इस सेट तो बाहर है लेकिन जो ओपन सेट जिस पे ओपन सेट बनाएंगे वो कुछ पॉइंट्स तो एक एक कंटेन करेगा लेकिन इस सेट वो सेट एक्स से बाहर है. तो ये मेरा पॉइंट लिमिट पॉइंट है. अ पॉइंट इसकी डेफिनेशन देखें, अ पॉइंट एक्स ऑफ अ टोपोलॉजिकल स्पेस इज सेट टू बी अ लिमिट पॉइंट ऑफ ए इफ एवरी ओपन सेट यू कंटेनिंग एवरी ओपन सेट मतलब मेंबर ऑफ टोपोलॉजी ओपन सेट कंटेनिंग एक्स कंटेन्स अ पॉइंट ऑफ ए डिफरेंट फ्रॉम एक्स. जो सबसेट के किसी और पॉइंट को कंटेन करे ओपन सेट जो है वो खुद पॉइंट जिसको लिमिट पॉइंट चेक करें खुद वो लिमिट पॉइंट सेट ए से बाहर है लेकिन वो सेट ए के कुछ पॉइंट्स को कंटेन करता है कोई और पॉइंट को कंटेन करता है लेकिन ये सेल्फ सेट ए से बाहर है तो वो मेरा पॉइंट लिमिट पॉइंट है मतलब ओपन सेट का. और अगर उस सबसेट में से अगर ए निकाल दूँ उस सबसेट का मैं ओपन सेट के साथ जब इंटरसेक्शन करती हूँ तो कभी भी एम्प्टी नहीं आना चाहिए तो ये सेट एक्स मेरा लिमिट पॉइंट होगा अदरवाइज नहीं होगा. कुछ एम्प्टी आ गया तो ये लिमिट पॉइंट नहीं होगा, नॉन एम्प्टी आना चाहिए कुछ ना कुछ इसमें ओपन सेट में और सेट ए में कुछ ना कुछ कॉमन आना चाहिए तभी वो मेरा लिमिट पॉइंट बनेगा. तो ये कंडीशन भी आई हुई थी लिमिट पॉइंट के लिए कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई करती है, एमसीक्यूज आई हुई थी पीपीएससी एमसीक्यूज में कि ये नॉन एम्प्टी होना चाहिए एम्प्टी होना चाहिए या कुछ भी नॉन ऑफ दीज इस तरह के ऑप्शन आए हुए थे. कभी भी ओपन नहीं ये एम्प्टी नहीं होना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने चेक करना है कि यहाँ पे वन मेरा लिमिट पॉइंट है या नहीं, अब इसकी एग्जांपल लेके देखते हैं ज़्यादा अच्छा क्लियर आएगा कि वन टू मेरा ओपन सेट है जिसका इंटरसेक्शन टू थ्री फोर माइनस वन करें. तो यस मैंने एग्जांपल वन टू थ्री वाली अभी नहीं ली. वन टू थ्री फोर वाली ये वो एग्जांपल थी जिसमें अगर मैंने लिमिट पॉइंट चेक करना है वन टू थ्री फोर है तो नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं इसको आगे भी होगी लिमिट पॉइंट की एग्जांपल. ये है एग्जांपल लिमिट पॉइंट की एग्जांपल देखें क्या है. लेट एक्स इज इक्वल टू वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स इसके अंदर सिक्स एलिमेंट्स हैं और ये मेरी एक टोपोलॉजी डिफाइन की गई है जिसके एलिमेंट्स हैं फाइव एक्स वन टू फोर फाइव एंड वन टू थ्री वन टू फोर फाइव है तो वन टू फोर फाइव है. अब देखेंगे मेरे सेट एक्स एक सबसेट मैंने एक्स का लिया है जिसके अंदर टू थ्री फोर फोर एलिमेंट तीन एलिमेंट्स हैं टू थ्री फोर. अब देखेंगे ओपन सेट इसके बाहर कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो सेट एक्स में है अब लेकिन सबसेट में नहीं है. वो पॉइंट है मेरा वन एंड फोर और सिक्स मेरे नहीं फोर तो इसमें मौजूद है सिक्स एक तो सेट सबसेट से बाहर है. वन मेरा लिमिट पॉइंट हो सकता है और फाइव और सिक्स मेरा लिमिट पॉइंट हो सकता है. अब देखें कि वन हो सकता है फाइव हो सकता है सिक्स हो सकता है क्योंकि ये तीन एलिमेंट्स हैं जो सबसेट से बाहर है. आप ओपन सेट को चेक करें क्या ओपन सेट में ये पॉइंट कंटेन करते हैं वन कंटेन कर वन टू है यहाँ पे वन कंटेन करता है वन कंटेन करता है तो अब देखें ये सबसेट के एक एलिमेंट को भी कंटेन करता है वन इस सेल बाहर है और ये सब सेट ए के एक पॉइंट को कंटेन करता भी है. तो अगर ये इसे ग्राफिकली देखें तो ये मेरी एक टोपोलॉजी अगर है तो सबसेट ए के अंदर एलिमेंट्स हैं टू थ्री फोर ये टू को तो कंटेन कर रहा है लेकिन इटसेल्फ बाहर है ओपन सेट ये बाहर है. वन वन जो है वो देखें अब वन टू एक ऐसा ओपन सेट मिल गया जो एक पॉइंट एक्स का है जो ए में नहीं है और ए के एक पॉइंट को कंटेन करता है इसमें वन इज़ द लिमिट पॉइंट. अगर फोर फाइव अगर मैं यहाँ लूँ वन टू फोर फाइव फोर थ्री फोर पहले अगर थ्री फोर लें वन टू थ्री फोर लें एग्जाम्पल नेक्स्ट मैंने दी थी कि अगर ये ना हो तो ये हो पहले थ्री फोर कंसिडर करें वन टू थ्री फोर कंसिडर करें क्योंकि इसका यूनियन करने से अगर मैं यूनियन करती हूँ थ्री फोर थ्री वन टू थ्री फोर का तो वो इस सेट में करेगा और दोनों का इंटरसेक्शन करूँ वो भी इसी में आएगा मतलब थ्री फोर वन टू थ्री फोर अगर मैं ये वाले सेट कंसिडर करूँ तो क्योंकि मेरे वन फाइव सिक्स मेरे लिमिट पॉइंट हो सकते हैं. अब देखें कि सिक्स
कहाँ पे 6 भी नहीं है और 5 भी इधर फिर टोपोलॉजी में नहीं होगा। अगर मेरा 1 2 3 4 3 4 मेरा ऐसा कलेक्शन है तो ये सिर्फ 1 इज़ द लिमिट पॉइंट, सिर्फ एक ही लिमिट पॉइंट मुझे ऐसा मिला जो 1 है और ऐसा अपरसेट जो 1 को कंटेन करता है और 2 सबसेट का है और 1 जो है सबसेट में कंटेन नहीं करता, तो मेरा 1 यहाँ पे लिमिट पॉइंट है। अगर मैं ऐसे कलेक्शन 4 5 4 1 2 4 5 करूँ तो दोनों का यूनियन करूँ वो भी इसमें है, इंटरसेक्शन करूँ वो भी इसमें है, 4 5 4 1 2 4 5 अगर मैं ये एलिमेंट्स कंटेन करूँ तो इसके फिर कौन कौन से बनेंगे लिमिट पॉइंट्स। तो अब 1 तो इसके बाहर हो जाएगा, 5 6 तो क्योंकि जो एलिमेंट्स इससे सेट सेट से बाहर है वही मेरे लिमिट पॉइंट हो सकते हैं। अब देखें कि 4 5 5 बाहर ओपन सेट ऐसा है जो एक पॉइंट सबसेट के कंटेन करता है, 5 खुद बाहर है, मतलब 5 फिर लिमिट पॉइंट इसका हो जाएगा अगर मेरा ये कलेक्शन हुआ टोपोलॉजी का, तो ये 5 फिर लिमिट पॉइंट हो जाता है। वो ओपन सेट कंटेन सम अदर पॉइंट एलिमेंट ऑफ ए बट इट सेल्फ आउटसाइड ऑफ ए, 1 5 6 आर आउटसाइड ऑफ सेट ए। सबसे पहले जो सबसेट जिसपे लिमिट पॉइंट चेक करना है, देखिए वो सबसेट में सेट एक्स के कौन से पॉइंट सबसेट में शामिल नहीं है, वो पॉइंट सबसे पहले निकालें, फिर चेक करें कि क्या वो ओपन भी है। ओपन सेट 1 2 कंटेन करता है 2 को, एक सबसेट सबसेट के एक पॉइंट को कंटेन करता है, 1 इज द लिमिट पॉइंट। तो अगर सबसेट के एक पॉइंट को कंटेन करता है खुद सेट सबसेट से बाहर है, इसका मतलब फिर 1 मेरा लिमिट पॉइंट है। लिमिट पॉइंट डज नॉट बिलोंग टू सबसेट ए, जो लिमिट पॉइंट होता है वो सबसेट ए से बिलोंग नहीं करता बट बिलोंग्स टू टोपोलॉजी, लेकिन वो टोपोलॉजी से बिलोंग करना चाहिए, वो मतलब टोपोलॉजी से मतलब ओपन सेट से वो बिलोंग करना चाहिए, इट्स एफ आउटसाइड ऑफ ए मतलब टोपोलॉजी का मेंबर होगा बट वो सबसेट का मेंबर नहीं होगा। और मैंने अब ट्राई तो किया कि आपको समझ आ रही होगी कि क्या है। अब देखिए अगर मैं ग्राफिकली बनाऊँ तो मेरी एक्स्ट्रा इज द टोपोलॉजी, मेरा सबसेट ए है जिसके एलिमेंट्स हैं 2 3 एंड 4, एक ओपन सेट मुझे 1 2 मिला कि 1 इससे बाहर है, 1 इससे बाहर है लेकिन वो 2 को कंटेन करता है, 1 बाहर है 2 को कंटेन करता है, 1 इज द लिमिट पॉइंट। क्लोजर ऑफ अ सेट का क्या मतलब होता है, क्लियर ऑफ अ सेट का क्या मतलब है। क्लियर से पहले मुझे आपको लिमिट ऑफ द पॉइंट बताया, उससे पहले मुझे ड्राइव सेट बताना चाहिए। द सेट ऑफ आर लिमिट पॉइंट्स ऑफ ए, इसका ड्राइव सेट ऑफ ए जो सारे लिमिट पॉइंट्स का अगर मैं कलेक्शन करूँ उस कलेक्शन को कहेंगे कि वो ड्राइव सेट ऑफ ए एंड डिनोटेड बाई ए डैश या डी ऑफ ए से डिनोट किया जाता है, इसे कहते हैं ड्राइव ऑफ सेट ए, मतलब कलेक्शन ऑफ आर लिमिट पॉइंट्स। मतलब ये एक पॉइंट था जो सेट सेट से कुछ को कंटेन करता है, इट्स सेल्फ बाहर है, इसको कंटेन करता है, अगर मैं x1 x2 x3 x4 ऐसे पॉइंट्स हैं, ऐसे ओपन सेट्स हैं जो इट्स सेल्फ तो एक ऐसा पॉइंट है जो सबसेट का है, सेट एक्स का है लेकिन सबसेट के कुछ पॉइंट को कंटेन कर रहे हैं, इनका जो एक मैं कलेक्शन अगर करूँ तो वो ड्राइव ऑफ है, मतलब ड्राइव डी ऑफ ए ड्राइव ऑफ आ सेट हो जाएगा, कलेक्शन ऑफ आ लिमिट पॉइंट। ड्राइव सेट ऑफ आ सेट इज नॉट नेसेसरी क्लोज, इस क्लास में होगा ये क्लोज जगह इंपॉर्टेंट पॉइंट। ड्राइव सेट हो नहीं सकता कभी कभी क्लोज हो, क्लोज सेट क्या होता है वो भी मैंने भी स्टार्ट में बताया, क्लोज सेट का होता है जिसका ऐसा ओपन सेट जिसका कंप्लीमेंट ओपन हो जाए। फॉर एग्जाम्पल ये ड्राइव सेट समझने के लिए देखिए कि मैंने सेट एक्स ए बी सी लिया एंड टा मैंने ऐसा क्लेक्शन 5x लिया जिसके एलिमेंट्स हैं ए बी एंड सी, यूनियन करें वो भी सेट में है, इंटरसेक्शन करें तो वो भी सेट में इस कलेक्शन में मौजूद है, तो ये मेरी एक टोपोलॉजी है। अब ए मैंने सबसेट ए सेट एक्स का एक सबसेट लिया ए एंड ड्राइव ऑफ ड्राइव सेट निकालना मतलब यूनियन ऑफ ऑल ओपन लिमिट पॉइंट्स विच इज़ नॉट क्लोज्ड। अब ड्राइव सेट अब देखें एक ओपन सेट मेरा एक ए बी है, अब ए बी सी सेट के एक्स के 3 एलिमेंट्स हैं ए बी सी, अब सेट ए में है सिर्फ 1, ओपन सेट ए बी मुझे कैसा मिला जो बी तो बाहर है और वो ए सबसेट के एक पॉइंट को कंटेन करता है, इट्स सेल्फ बाहर है, बी इज़ द लिमिट पॉइंट, तो सिर्फ एक ही ऐसा लिमिट पॉइंट बनता है जो एक को कंटेन करता है, इट्स सेल्फ बाहर है, तो ये मेरा
एक ही लिमिट पॉइंट द ड्राइव ऑफ सेट सिंगलटन सेट बी हो जाएगा विच इज़ नॉट क्लोज्ड. ये क्लोज नहीं है. क्लोज्ड क्यों नहीं है? अगर मैं देखूँ कि किसी भी एक्स में से फाइव निकालें तो एक्स आ जाएगा, एक्स में से ए भी निकालें तो एक्स में से एक्स निकालें तो एम्प्टी, मतलब कंप्लीमेंट ले रही हूँ अपर सेट्स का क्लोज चेक करने के लिए. अब एक्स में से ए भी निकालेंगे तो सी आ जाएगा. सी में से अगर मैं ए भी निकालूँ तो सी में से ए बी सी निकाल दूँ तो ए भी आ जाएगा. मतलब ये मेरा बी ऐसा सेट है जो क्लोज नहीं है. मतलब किसी भी सेट का मैं कंप्लीमेंट करूँ तो वो बी नहीं देता, तो भी मेरा बी सेट क्लोज नहीं है. अगर मैं सारे ड्राइव सेट का और सेट ए का मैं यूनियन कर दूँ तो एक नया सेट बन जाता है, उसको कहते हैं क्लियर ऑफ ए विच इज़ दैट ड्राइव सेट. क्लियर ए क्या होता है? क्लियर ऑफ ए होता है ए सबसेट का यूनियन कर दो उसके ड्राइव सेट के साथ, मतलब तमाम लिमिट पॉइंट्स का जो कलेक्शन है उस सबसेट का सबको मैं इकट्ठा कर दूँ तो एक सेट बनेगा, उसे कहेंगे क्लियर ऑफ अ सेट. ये भी नेक्स्ट मैंने बताया हुआ है अभी, क्योंकि एग्जांपल पढ़ गया लिमिट पॉइंट ड्राइव सेट की तो अभी इसको समझना ज़्यादा आसान है. क्लियर ऑफ अ सेट क्या होता है? यूनियन लिमिट पॉइंट्स एंड सबसेट दोनों का यूनियन करूँ तो एक सेट, इसे ऐसे डिनोट किया जाता है क्लियर को. सेट ए के ऊपर ये डैश डाल दिया जाता है बार, इसको कहते हैं क्लियर ऑफ अ सेट. ये हो गया था लिमिट एग्जांपल. क्लियर ऑफ अ सेट अभी बताया क्लियर क्या होता है. यूनियन ड्राइव ऑफ सेट करेंगे तो क्लियर बनेगा. क्लियर ऑफ ए कंसिस्ट ऑफ पॉइंट्स ऑफ ए एंड इस लिमिट पॉइंट, ए के सारे पॉइंट्स आ जाएंगे और लिमिट पॉइंट का सारा कलेक्शन हो जाएगा, वो मेरा क्लियर ऑफ ए होगा. ए इज क्लोज इफ एंड ओनली इफ ए सुपर सेट ऑफ ए. क्लियर ड्राइव ऑफ ए निकाला 1 5 निकलता है ए मेरा, अगर 2 3 4 है दोनों का यूनियन कर दूँ तो मतलब सबसेट ए का और ड्राइव सेट लिमिट पॉइंट्स का दोनों का मैं यूनियन करूँ तो वो क्लियर ऑफ ए, तो फिर मेरा ये बनेगा. अगर मेरा ड्राइव ये है सबसेट ए है दोनों का यूनियन करने से तो ये मेरा क्लियर बनेगा. इंटीरियर ऑफ अ सेट क्या होता है? इंटीरियर ऑफ अ सेट, इंटीरियर किसी एक सेट का होता है. लेट ए बी अ सबसेट ऑफ अ टोपोलॉजिकल स्पेस एस द यूनियन ऑफ ऑल द ओपन सेट्स इन एस विच आर कंटेन्ड इन ए. तमाम ओपन सेट जो ए में कंटेन करते हैं इस कॉल्ड इंटीरियर ऑफ ए एंड इज डिनोटेड बाय ए इंटीरियर. मतलब ए के ऊपर छोटा सा जीरो डाल देते पड़ते हैं इंटीरियर ऑफ अ सेट. इंटीरियर इज द यूनियन ऑफ ओपन सबसेट्स कंटेन्ड इन ए इज ओपन इन एक्स. ए इज ओपन इफ एंड ओनली इफ ए इज इक्वल टू इंटीरियर आ जाए तो ऐसे सबसेट को कहेंगे कि वो ओपन है. इंटीरियर की एग्जाम्पल देखें ज़्यादा समझ आ जाएगी क्या होता है इंटीरियर. इंटीरियर क्या है? यूनियन ऑफ ऑल ओपन सबसेट्स इन एक्स विच आर कंटेन्ड इन ए. जो ए में भी कंटेन करते होंगे और ओपन भी होंगे उन सब का जो कलेक्शन होगा वो मेरा इंटीरियर होगा. एग्जाम्पल देखें फिर आप वापस आते हैं डेफिनेशन पे. लेट एक्स इज इक्वल टू 1 3 3 4 एंड मेरा कलेक्शन है 5 1 2 3 1 2 3 4 1 4 एंड एक्स देख लें ये भी मेरी टोपोलॉजी बनती है. सबसेट ऑफ एक्स इज सबसेट ऑफ एक्स मैंने लिए जिसके अंदर एलिमेंट्स हैं 2 3 4. फाइंड इंटीरियर पॉइंट इन एक्स. इंटीरियर पॉइंट फाइंड करना है. इंटीरियर ऑफ अ सेट, इंटीरियर पॉइंट इंटीरियर ऑफ अ सेट, इंटीरियर ऑफ अ सेट ये इंटीरियर किसी सेट का होता है. एक्स बिलोंग्स टू ओपन सेट और ओपन सेट कंटेन्ड वो ए में भी कंटेन करना चाहिए. मतलब ये तो फिर लिमिट पॉइंट का ऑपोजिट हो गया. लिमिट पॉइंट में था कि वो एक ऐसा पॉइंट होना चाहिए जो ओपन में तो हो बट वो सबसेट में ना हो, वो लिमिट पॉइंट था. अब यहाँ पे उल्टा हो गया. इंटीरियर में क्या है कि वो ओपन भी हो और सबसेट ए में भी कंटेन करता हो तो वो मेरा इंटीरियर पॉइंट होगा. तो टू डज नॉट, अब देखें कि इसमें 2 3 4 तीन एलिमेंट्स हैं. मतलब इंटीरियर भी तीन एलिमेंट्स हो सकते हैं. अब देखें कि 1 मेरा इस ओपन तो है बट वो ए में नहीं है, मतलब 1 इज़ नॉट इंटीरियर. अब 4 देखें, 4 ओपन है बट 4 इधर भी है. 4 इज़ द लिमिट पॉइंट क्योंकि 4 ओपन भी है 4 सबसेट में भी है तो 4 मेरा इंटीरियर पॉइंट है. और 1 4 नहीं 2 3 सिंगलटन सेट इसके अंदर दो ही एलिमेंट्स हैं. 1 इसमें कंटेन नहीं करता तो 1 मेरा इंटीरियर पॉइंट नहीं है. 4 कंटेन करता है तो 4 मेरा इंटीरियर पॉइंट है. एक्स बिलोंग्स टू ओपन सेट दैट कंटेन इन एस. 2 डज नॉट बिलोंग टू इंटीरियर एस. 4 मेरा इंटीरियर करता है, कोई और पॉइंट नहीं करते थे तो सिर्फ मेरा 4 ही यहाँ इंटीरियर पॉइंट है. ये मेरा 4 ही इंटीरियर पॉइंट है. थ्योरम से इंटीरियर पॉइंट पे क्या है? लेट ए एंड बी सबसेट ऑफ अ टोपोलॉजिकल स्पेस एक्स. था हमारे दो सबसेट्स हैं टोपोलॉजिकल स्पेस के. ए इंटीरियर इज कंटेन ही नहीं क्योंकि वो होता है इंटीरियर पॉइंट तो है ही वो जो ए में कंटेन करे तो वही इंटीरियर पॉइंट होता है. इंटीरियर पॉइंट कंटेन करता है ए में. इंटीरियर ऑफ ए इंटीरियर इज इक्वल टू ए इंटीरियर होता है. ये एमसीक्यूज के लिहाज से, बीपीएससी एमसीक्यूज के लिहाज से इंपॉर्टेंट था
और ये थ्योरम्स हैं बाकायदा, इसके प्रूफ तो नहीं करवाऊंगी लेकिन इसके इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स देख सकते हैं। इफ ए इज कंटेंड इन बी इंप्लाइज दैट ए इंटीरियर इज कंटेंड इन ए बी इंटीरियर, अगर दो सबसेट्स हो एक दूसरे में कंटेंट करता हो उसके इंटीरियर्स भी एक दूसरे में कंटेंट करेंगे, और इंटरसेक्शन करें उन दोनों सबसेट्स का उसका इंटीरियर लें तो इक्वल आ जाएगा ए इंटीरियर इंटरसेक्शन बी इंटीरियर। अगर यूनियन का इंटीरियर लेंगे दोनों सबसेट का यूनियन करके करेंगे तो वो सुपर सेट हो जाएगा इंटीरियर यूनियन बी इंटीरियर। इंटीरियर्स में ये बात याद रखें कि जब इंटरसेक्शन करते हैं तो इक्वलिटी आती है, तो फिर यहाँ इक्वलिटी आ जाती है, लेकिन जब यूनियन करके उसका यूनियन करके इंटीरियर लेंगे तो वो सुपर सेट आता है इंटीरियर यूनियन बी इंटीरियर का। इंटरसेक्शन में इक्वलिटी आ रही है, यूनियन में वो सुपर सेट आ रहा है। इंटीरियर में इंटरसेक्शन, इंटीरियर एंड इंटरसेक्शन करें तो इक्वल आता है, और इंटरसेक्शन में ही आई इंटीरियर और इंटरसेक्शन, मतलब इंटीरियर और इंटरसेक्शन दोनों में वास में कुछ स्टार्ट पर स्पेलिंग भी कुछ सेम है इंटीरियर है तो इंटरसेक्शन में इक्वलिटी आओ यूनियन में भी इक्वलिटी नहीं आती। एक्सटीरियर पॉइंट ऑफ अ सेट क्या होता है, जो सेट ए से बाहर होगा वो एक्सटीरियर पॉइंट होगा। लेट अस स्टार्ट विद टोपोलॉजिकल स्पेस, इसका ग्राफिकली नहीं बताया। ग्राफिकली ये है कि मेरी एक टोपोलॉजी ने उस ये मैंने सबसेट ए लिया, उस सबसेट का वो पॉइंट जो वो ए में भी मौजूद हो उस टोपोलॉजी में भी मौजूद हो तो वो मेरा पॉइंट यहाँ पे इंटीरियर पॉइंट होगा, ये मेरा इंटीरियर पॉइंट नहीं है। अब यहाँ क्योंकि अब इसमें है तो इसमें भी मौजूद होगा इसमें भी मौजूद होगा तो ये मेरा इंटीरियर पॉइंट होगा जो सबसेट में भी है और टोपोलॉजी में भी है। एक्सटीरियर क्या होता है, लेफ्ट एस्ट ऑफ या टोपोलॉजिकल स्पेस ए बी आर सबसेट ऑफ एक्स, ये सबसेट ऑफ एक्स पे ही इंटीरियर एक्सटीरियर बाउंड्री वगैरह निकाली जा रही है। ये सबसेट लें एक्स का, देन एक्सटीरियर पॉइंट इज अ पॉइंट विच इज़ नॉट इंटीरियर, ऐसा पॉइंट जो इंटीरियर नहीं है तो वो मेरा एक्सटीरियर हो जाएगा, डिनोटेड बाय एक्सटीरियर ऑफ ए। इन लास्ट एग्जाम्पल एक्सटीरियर ऑफ ए इज इक्वल टू वन, देख लेते हैं। आप ये सबसेट है सबसेट ए का, अब ये मेरा सेट ए एक्स था और ये सबसेट है तो ऐसा पॉइंट जो इस सेट से बाहर हो वो इधर तो फिर वन ही है, जो इस सबसेट में नहीं है तो वन मेरा एक्सटीरियर पॉइंट है, वन ओपन भी है और वन सबसेट में भी नहीं है। अगर ये सबसेट और ये दोनों में हुआ तो वो तो इंटीरियर हो जाता है, लेकिन सबसे ओपन तो हो सबसेट में ना हो वो मेरा एक्सटीरियर हो जाता है। इंटीरियर क्या था, कुछ पॉइंट सबसेट के एक को भी कंटेन करे ओपन भी हो तो वो मेरा लिमिट पॉइंट था, लेकिन यहाँ पे कि वो सिंपलटन सेट हो और वो सबसेट का मेंबर ना हो ना ही इस कुछ चीज़ के कोई और एलिमेंट को कंटेन करे तो वो जो मेरा ओपन सेट होगा और वो सबसे का सबसेट ऑफ एक्स भी होगा तो वो मेरा पॉइंट एक्सटीरियर पॉइंट होगा, जो सेट ए में नहीं होगा तो मेरा एक्सटीरियर होगा। जिस तरह अगर वन में यहाँ लिखूँ, वन ओपन तो है टोपोलॉजी का मेंबर तो है बट ए में कंटेन नहीं करता तो यहाँ मेरा फिर वन मेरा एक्सटीरियर पॉइंट हो जाएगा। इन लास्ट एग्जाम्पल एक्सटीरियर ऑफ ए, एक्सटीरियर को डिनोट करते हैं ई एक्स टी ऑफ ए, मतलब एक्सटीरियर ऑफ सबसेट ए इज इक्वल टू वन, यहाँ पे एक्सटीरियर सिर्फ एक वन ही बनता है तो मेरा ये एक्सटीरियर पॉइंट है। बाउंड्री पॉइंट क्या होता है, बाउंड्री ऑफ बी ऑफ ए से डिनोट किया जाता है, बाउंड्री ऑफ अ सबसेट, सबसेट की ही बाउंड्री ली जाती है। एक्सटीरियर एक्सटीरियर एक पॉइंट, एक बात आपने नोट की होगी जो इंटीरियर एक्सटीरियर बाउंड्री है वो सबसेट पे ली जा रही है, यहाँ पे सबसेट है उसकी बाउंड्री क्या होगी, इंटीरियर और एक्सटीरियर दोनों को मिला दो अंदर बाहर सबको मिला दो और एक्स में से उसको निकाल दो तो वो बाउंड्री हो जाएगी। मतलब आप यहाँ पे देखें कि जो मेरा इंटीरियर निकाला, इंटीरियर जब निकाला था तो आया वो मेरे पास फोर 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 आया और जब मैंने एक्सटीरियर निकाला वो आया वन। इंटीरियर भी ले लो बाहर अंदर वाले भी ले लो बाहर वाले भी सारे ले लो और उसको इंटीरियर अंदर और बाहर दोनों का यूनिट लेके उसको एक्स में से निकाल दो, बाकी जो बचेगा फिर बाउंड्री बचेगी। मतलब मैंने फोर इंटीरियर था वन मेरा एक्सटीरियर है, वन और फोर दोनों के निकाल दूँ बाकी जो बचेगी वो मेरी बाउंड्री होगी, बाउंड्री में पॉइंट फिट वन टू थ्री फोर है, वन भी निकल गया इंटीरियर है, फोर मेरा एक्सटीरियर है, टू टू थ्री टू थ्री सब। अजान सुन लेते हैं, अजान आ रही है।
कहते हैं कि जब अजान आती आ रही होती है तो वो समुंदर का पानी तक रुक जाता है, तो फिर मैं क्या चीज़ लूँ कि अजान आई और मैं ब्रेक ना लूँ, अजान थी इसलिए ब्रेक लेनी पड़ी। नेक्स्ट है कि इंटीरियर के बारे में मैंने बताया, इन जनरल ए इंटीरियर यूनियन बी इंटीरियर करेंगे लाजमी लिखो इक्वल, ए यूनियन बी होल इंटीरियर आ जाएगा इक्वल नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल ये रियल आई आर, ए सेट ऑफ इरेशनल नंबर्स एंड बी सेट ऑफ अगर मैं रैशनल नंबर्स लूँ, क्योंकि दोनों का यूनियन करने से वो रियल आई आर बनती है। इरेशनल नंबर्स एंड रैशनल नंबर्स दोनों का अगर यूनियन लूँ तो सेट ऑफ रियल नंबर बनता है। अब मैंने चेक करना है कि क्या ये इंटीरियर यूनियन बी इंटीरियर इस इनक्वालिटी को सेटिस्फाई करता है या नहीं। ए इंटीरियर करेंगे, इंटीरियर का मतलब कि वो सेट ए में भी हो और टोपोलॉजी का मेंबर भी हो, बट इरेशनल तो हम कभी लैदा कर ही नहीं सकते सेट ऑफ रियल नंबर से, बिकॉज इन रियल नंबर देयर आर इनफाइनाइट इरेशनल नंबर्स, तो वो एम्प्टी आ जाएगा। मतलब सेट एक्स में से अगर वो उस रैशनल नंबर में भी हो और रियल में भी हो और टोपोलॉजी के मेंबर्स भी हो तो वो एम्प्टी आएगा बी का। इसी तरह रैशनल्स का मैं इंटीरियर निकालूंगी, इंटीरियर का मतलब वो टोपोलॉजी का भी मेंबर हो, ओपन सेट भी हो और वो सेट बी में भी कंटेन करता हो तो वो भी एम्प्टी आ जाता है। बट दोनों का यूनियन करती है तो वो रियल आइन आ रहती है, लेकिन जब इन दोनों ई रैशनल्स का मैं इंटीरियर लूँ तो वो भी एम्प्टी है, रैशनल्स का इंटीरियर लूँ तो वो भी मेरा एम्प्टी सेट आ जाता है। यूनियन लेने से उसका इंटीरियर करेंगे तो सेट ऑफ रियल नंबर्स आता है, बट सेट ऑफ रियल नंबर्स नॉट इक्वल टू एम्प्टी सेट, बट इनका इंटीरियर करने से दोनों का यूनियन करूँ तो वो एम्प्टी सेट आता है। इंटीरियर भी एम्प्टी है, बी इंटीरियर भी एम्प्टी, दोनों का यूनियन भी एम्प्टी होगा और ये इक्वल नहीं आया। एवरी पॉइंट ऑफ सेट ऑफ रियल नंबर्स इन जीरो पॉइंट ऑफ आर आर ऑफ इंटीरियर इज इक्वल टू सेट ऑफ रियल नंबर्स ही आ जाता है। एवरी पॉइंट ऑफ सेट ऑफ रियल नंबर्स इंटीरियर ऑफ सेट ऑफ रियल नंबर्स, एवरी पॉइंट ऑफ क्लोज ओपन इंटरवल ए बी इज एन इंटीरियर पॉइंट ऑफ क्लोज इंटरवल, ओपन इंटरवल का हर पॉइंट इंटीरियर पॉइंट होगा, वो क्लोज इंटरवल का इंटीरियर पॉइंट होगा। ओपन इंटरवल इज कंटेन्ड इन दिस क्लोज सेट, जो ओपन इंटरवल इसमें क्लोज सेट में कंटेन करता है। पॉइंट्स ए बी इज नॉट इंटीरियर पॉइंट, जो इसके एंड पॉइंट्स हैं जिस क्लोज इंटरवल के वो मेरे इंटीरियर पॉइंट्स नहीं है, क्योंकि इसका क्लोज इंटरवल का जब मैं इंटीरियर लूँगी तो वो ओपन आ जाता है सेट, जो ना तो ओपन सेट में ये पॉइंट कंटेन नहीं करते। क्लोज का इंटीरियर करते हैं तो ओपन आ जाता है, ओपन सेट का इंटीरियर करें तो वो क्लोज आ जाता है, वो पॉइंट इसमें सारा कंटेन करेगा। सेट ऑफ इंटीजर्स का इंटीरियर करें तो वो भी एम्प्टी सेट आ रहा है, और सेमी क्लोज इंटरवल का अगर मैं इंटीरियर लूँ तो वो ओपन इंटरवल आ जाता है। ये बात याद रखना है कि ये एमसीक्यू भी आ सकते हैं कि सेमी क्लोज का इंटीरियर ओपन इंटरवल आ जाता है, और क्लोज इंटरवल का इंटीरियर करें तो ओपन इंटरवल आ जाता है, वही एंड पॉइंट्स इंक्लूड नहीं होंगे इसमें। सेट ऑफ इंटीजर्स का इंटीरियर करें तो एम्प्टी आता है, सेट ऑफ इरेशनल नंबर्स का इंटीरियर एम्प्टी है, सेट ऑफ इरेशनल का भी इंटीरियर एम्प्टी सेट है। तो ये याद रखिएगा दोनों का यूनियन इंटीरियर तो सेट ऑफ रियल नंबर्स आ जाता है। सर्पिंस्की स्पेस क्या होता है, इट इज द स्मॉलेस्ट एग्जाम्पल ऑफ टोपोलॉजी स्पेस विच इज नाइदर ट्रिवियल नॉर डिस्क्रीट, मतलब डिस्क्रीट का मतलब नॉन ट्रिवियल, ना इंडिस्क्रीट भी नहीं है, इंडिस्क्रीट भी नहीं है। ऐसी कोई टोपोलॉजी स्पेस बताएं, इंटरव्यू में पूछी गई थी ये चीज़ कि ऐसे स्पेस टोपोलॉजी स्पेस बताएं, ना ही डिस्क्रीट हो ना ही इंडिस्क्रीट हो, मतलब ना ही ट्रिवियल है नॉन ट्रिवियल ना ही नॉन ट्रिवियल है, तो ऐसी स्पेस टोपोलॉजी स्पेस बताएं। वो सर्पिंस्की स्पेस है, वो क्या है कि फॉर एग्जाम्पल ये देखें, लेट एक्स इज इक्वल टू मेरे पास दो एलिमेंट्स ए भी हैं और इस पर एक मैंने कलेक्शन लिया, देखें ये भी टोपोलॉजी के तीन एलिमेंट सेटिस्फाई करेगा तो ये मेरी सर्पिंस्की स्पेस है या नहीं, देखते हैं। लेट नन द पेयर एक्सट्रा इज नॉन एज सर्पिंस्की स्पेस, इस पे को कहेंगे ये मेरी सर्पिंस्की स्पेस है, इफ दिस सेटिस्फाई सर्पिंस्की स्पेस एक्सियम। इन दिस स्पेस एवरी सबसेट ऑफ एक्स इज आइदर ओपन या क्लोज, या इसका सबसेट या तो ओपन होगा या क्लोज होगा। देखें ये सबसेट ऑफ एक्स क्या है, एक ए बनेगा एक बी बनेगा और एक्स बनेगा। अब इसके एक सबसेट आ गया जो ओपन है और इसको मैं जब एक्स में से निकालूंगी तो बी आ जाएगा, बी मेरा क्लोज हो जाएगा। मतलब इसके या सबसेट या तो ओपन आ रहे हैं या क्लोज आ रहे हैं, तो ये मेरी जो स्पेस होगी एक्स्ट्रा वो मेरी सर्पिंस की स्पेस होगी, जिसके ऐसा सेट एक्स जिसपे टोपोलॉजी डिफाइन की गई उसके सबसेट या तो वो ओपन है या क्लोज है, ऐसे स्पेस को कहेंगे वो सरफेस की स्पेस है। तो ना ही ये कंडीशन ट्रिवियल में आती है ना ही नॉन ट्रिवियल में आती है। इट इज़ नेम्ड आफ्टर वाकला सरफिंसकी, दिस स्पेस इज नॉट अ मिट्रिजेबल, मिट्रिजेबल टोपोलॉजी की स्पेस भी मैंने आगे बताया ये क्या होती है, टोपोलॉजी का स्पेस दैट इज नॉ मिट्री ऑफ एफ ऑन एक्स कैन बी डिफाइंड सेट द टोपोलॉजी इज इक्वल टू टा, कि टोपोलॉजी इक्वल टू टा नहीं आती इसमें, कि मिट्री नहीं डिफाइन कर सकते इस टोपोलॉजी पे, वो मेरी मिट्रीजेबल टोपोलॉजी का स्पेस नहीं होती।
आपने नोट किया हुआ फाइव फैक्ट्स जो होते हैं मेरे ऑलवेज क्लोज्ड भी होते हैं और ओपन भी होते हैं, ये भी आपको इंटरव्यू में पूछ सकते हैं कि ऐसे दो सबसेट्स बताएं फैक्ट्स के जो मेरे क्लोज भी होते हैं और ओपन भी होते हैं. फाइव एंड एक्स आर ऑलवेज क्लोज एंड ओपन एज वेल. सरफेस की स्पेस इज नाइदर ट्रिवियल नॉर डिस्क्रीट. एग्जाम्पल मैंने दे दिया है कि क्या है. मैट्रिक्स स्पेस या मैट्रिजेबल टोपोलॉजी क्या होती है. लेट्स एक्स टी बी या मैट्रिक्स स्पेस एंड डार्क कंसिस्ट ऑफ ऑल दू सबसेट ऑफ एक्स एट दैट के फॉर ईच एलिमेंट बिलोंग्स टू यू देयर इज एन ओपन बार. अगर जो एलिमेंट हर जो ओपन एलिमेंट है जो ओपन सेट से बिलोंग करता है उस ओपन बार पे ओपन बार उस एलिमेंट पे अगर बनाई जा सकती है विच इज कंटेन्ड इन दैट सेट यू, अगर उसी सेट यू में कंटेन करेगी तो फिर मैं जो उस पॉइंट को कहूँगी कि वो अगर ऐसा करता है हर ईच पॉइंट के लिए अगर ऐसा होता है कि मैं हर पॉइंट को ओपन बार ड्रा कर सकती हूँ ओपन सेट भी बनता है कंटेन्ड इन ओपन सेट भी है ऐसी स्पेस को फिर मैट्रिजेबल टोपोलॉजी का स्पेस कहेंगे. एक्सट्राइज टोपोलॉजी का स्पेस एंड टाइज मैट्रिक ऑन टोपोलॉजी एक्स दैन एक्सट्राइज मैट्रिजेबल टोपोलॉजी का स्पेस. अगर हर एलिमेंट पर मैं ओपन बार बना सकती हूँ तो वो मेरी मैट्रिजेबल हो सकती है. यूनियन टोपोलॉजी क्या होती है. यूनियन ऑफ ओपन इंटरवल्स रियल आइन आर टाइज अ कलेक्शन ऑफ सबसेट ऑफ रियल नंबर्स आर विच आर यूनियन ऑफ ओपन इंटरवल्स. अगर ऐसा मेरा टाइप कलेक्शन है जो तमाम ओपन इंटरवल्स हैं रियल आइन आर यूनियन ऑफ ऑल ओपन इंटरवल्स हैं ऐसी टोपोलॉजी मेरी यूजुअल टोपोलॉजी है. आर विद दिस टोपोलॉजी कॉल्ड रियल लाइन. लेट एक्स इज इक्वल टू आर स्क्वायर एंड टाइप कलेक्शन ऑफ ओपन यूनियन ऑफ ओपन डिस्क डी जिसके ये ओपन इंटरवल्स के बातें की है इन आर स्क्वायर देन आर स्क्वायर टाइज अ यूजुअल टोपोलॉजी एंड आर यू आर और टोपोलॉजी जो होगी वो मेरी यूजुअल लाइन होगी. और आर स्केयर टाप मतलब ये आर स्केयर लिया है क्योंकि ये टू डिमेंशन में ओपन इंटरवल्स लेने हैं और ये टा जो है वो ओपन इंटरवल्स का यूनियन का कलेक्शन है तो ये मेरी यूजुअल टोपोलॉजी है. क्लोजर ऑफ अ सेट क्या होता है. क्लोजर मैंने बताया था कि तमाम लिमिट्स पॉइंट्स और सबसेट का यूनियन करें तो क्लोजर ऑफ अ सेट बनता है. जब मैंने क्लोजर बताया तो उसमें ये चीज़ बताई थी. तो क्लोजर ऑफ अ सेट के साथ एक और चीज़ बतानी थी. जो पॉइंट्स मेरे लिमिट पॉइंट नहीं होते वो मेरे आइसोलेटेड पॉइंट होते हैं. लेट अस स्टार्ट विद टोपोलॉजिकल सेट ए सबसेट कंटेनिंग द देन अ पॉइंट एक्स बिलोंग्स टू ए सेट टू बी आइसोलेटेड पॉइंट ऑफ ए इफ एक्स इज नॉट लिमिट पॉइंट ऑफ ए. अगर ऐसे पॉइंट जो लिमिट नहीं होते वो मेरे आइसोलेटेड पॉइंट होते हैं. देर इज एन ओपन सेट यू कंटेनिंग एस सच दैट कि उनका इंटरसेक्शन करने से आइसोलेटेड पॉइंट ऐसे पॉइंट होते हैं कि अब लिमिट पॉइंट में क्या थी. लिमिट पॉइंट के लिए कंडीशन इन लिमिट पॉइंट कि मैं ओपन सेट का इंटरसेक्शन सबसेट के साथ करूँ सबसेट से वो पॉइंट निकाल के जो वो जो लिमिट पॉइंट है अगर वो एम्प्टी सेट ना आए तो ये मेरा सेट जो पॉइंट ए होगा वो मेरा लिमिट पॉइंट होगा. लेकिन आइसोलेट में पॉइंट में क्या है कि उन सबसेट में से जो वो लिमिट ओपन सेट हैं दोनों में इंटरसेक्शन करूँ तो एम्प्टी आ जाए कुछ भी उनमें कॉमन ना हो तो वह मेरा आइसोलेटेड पॉइंट मतलब जो लिमिट पॉइंट है वो आइसोलेटेड पॉइंट ईजी है. द सेट ऑफ ऑल आर सेट ऑफ ऑल आइसोलेटेड पॉइंट्स इज डिनोटेड बाय ए स्टार से डिनोट किया जाता है. अगर मैं दोबारा वो आपको सारी लिमिट पॉइंट बताऊँ वो एग्जाम्पल के साथ आइसोलेटेड की वहाँ एग्जाम्पल क्लियर हो सकती है. लिमिट पॉइंट की एग्जाम्पल अब इसमें लिमिट पॉइंट क्या था. इसमें अगर मैं 1 2 3 4 लूँ अगर तो इसमें लिमिट पॉइंट मेरा आया था 1 जो 1 2 था ऐसा ओपन सेट जो 2 को कंटेन करता था 1 इटसेल्फ बाहर था तो 1 इज द लिमिट पॉइंट था. अब 1 लिमिट पॉइंट है. अब 2 3 4 यहाँ लिमिट पॉइंट नहीं है. इट्स मीन 2 3 4 ये फिर मेरे आइसोलेटेड पॉइंट्स होंगे. इस एग्जांपल में 2 3 4 आइसोलेटेड पॉइंट्स है और आइसोलेटेड पॉइंट्स का जो कलेक्शन होगा वो स्टार से जोड़ किया जाता है. तो ये आइसोलेटेड पॉइंट्स क्लियर हो गया. आइसोलेटेड पॉइंट इंटीरियर पॉइंट काफ़ी इस टोपोलॉजी का क्लियर हो गया है. नेटिव टोपोलॉजी मेरी है ट्राई कि मैं आज ये टोपोलॉजी का काम इसका हाफ तो करवाऊँ. क्लोजर ऑफ एस है फाइनली सबसेट ए ऑफ एस द क्लोजर ऑफ ए इज डिफाइंड टू बी द इंटरसेक्शन ऑफ ऑल द क्लोज सुपरसेट्स ऑफ ए मतलब साइड लिमिट पॉइंट्स और सबसेट का यूनियन करें तो वो बन जाता है. एग्जांपल मैंने बता दी थी. इंपॉर्टेंट थ्योरम समझ लेते हैं और ये स्मॉलर क्लोज सुपरसेट ऑफ ए होता है. क्लोजर स्मॉलेस्ट क्लोज सुपरसेट ऑफ ए होता है बस ये पॉइंट नोट करें. और क्लोजर मैंने क्या होता है एग्जाम्पल करवा दी थी. अब इसके इंपॉर्टेंट थ्योरम देखें. डेटा स्टार्ट ये टोपोलॉजी स्पेस ए सबसेट ऑफ एक्स देन
क्लियर ऑफ एम्प्टी सेट इज इक्वल टू एम्प्टी क्लियर ऑफ एक्स इज इक्वल टू एक्स ही आ जाएगा। लगा के डेफिनेशन देख सकते हैं, ए इज कंटेंड इन ए क्लियर, ए इज कंटेंड इन ए क्लियर, कोई भी सबसेट है वो कंटेन करेगा उसके क्लियर में, क्योंकि ये ए यूनियन ड्राइव ऑफ सेट होता है। ए इज क्लोज इफ एंड ओनली इफ ए क्लियर इज इक्वल टू ए आ जाए तो वो मेरा, क्योंकि यूनियन लेना है इसका तो उसके अंदर ही आएगा क्लियर। क्लियर ऑफ क्लियर इज इक्वल टू ए क्लियर, जिसका इंटीरियर ऑफ इंटीरियर किया था तो ए इंटीरियर आया था, इसी तरह क्लियर ऑफ क्लियर इज इक्वल टू ए क्लियर आ गया, जिस तरह किया था इंटीरियर ऑफ इंटीरियर इज इक्वल टू ए इंटीरियर। फॉर एनी सबसेट ए एंड बी ऑफ एक्स, ए इज कंटेंड इन बी, दिस इंप्लाइज ए क्लियर ऑफ ए इज कंटेंड इन बी क्लियर, तो ये भी कंटेन इसमें करेगा। फिर तो यूज उधर इंटीरियर जब देखा था तो इंटीरियर में यूनियन कंटेन नहीं करा था, इंटीरियर और इंटरसेक्शन की मैंने बात की थी, ए आई एन टी इंटीरियर और इंटरसेक्शन के स्टार्टिंग वाले स्पेलिंग कुछ सेम हो रहे थे, तो उस याद करने का मैंने ट्रिक बताया था कि इंटीरियर में इक्वलिटी होल्ड करती है, इंटरसेक्शन इंटीरियर की इंटरसेक्शन में इक्वलिटी होल्ड करती है, लेकिन यहाँ क्लोज्ड में यूनियन की इक्वलिटी होल्ड करेगी। क्लियर यूनियन ऑफ ए यूनियन बी होल क्लियर इज इक्वल टू ए क्लियर, क्लियर ऑफ ए यूनियन बी क्लियर ऑफ बी, मतलब क्लियर यूनियन और क्लियर में यूनियन की इक्वलिटी आ जाती है और इंटीरियर में इंटरसेक्शन की इक्वलिटी आती है, जब इन दो सबसेट्स का इंटरसेक्शन किया जाए, मतलब वो था कि ए इंटरसेक्शन बी इंटीरियर करें तो इसमें इक्वलिटी आती थी, इंटीरियर इंटरसेक्शन बी इंटीरियर के इक्वल, इंटीरियर में इक्वल आता था और क्लियर में यूनियन में इक्वलिटी आ रही है, उधर इंटीरियर में यूनियन सुपरसेट हो गया था और यहाँ इसका इंटरसेक्शन सबसेट हो जाता है, क्लियर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी क्लियर। यूनियन ऑफ फाइनाइट नंबर ऑफ क्लोज सेट मे नॉट बी क्लोज, इम्पोर्टेंट नोट था ये रिलेटेड टोपोलॉजी। ऑलमोस्ट काफ़ी टाइम हो गया है और अभी काफ़ी कुछ पढ़ा है तो काफ़ी टाइम भी लगना है, मेरी अब बस हो गई है, लेट विद टोपोलॉजी कर लेते हैं नेक्स्ट इंशाल्लाह फिर बाद में कल देखेंगे। रिलेटिव टोपोलॉजी क्या होता है, रिलेटिव टोपोलॉजी या सबस्पेस ही लेट अस स्टार्ट, ये टोपोलॉजी स्पेस वाइज सबसेट ऑफ एक्स, एक सबसेट ऑफ एक्स लेना है उस सबसेट को कहेंगे, या तो सबस्पेस भी कह सकते हैं सबसेट ऑफ एक्स, जो इटसेल्फ अ टोपोलॉजी होगी, मतलब सेट एक्स का जो पूरे टोपोलॉजी भी है उसके एक सबसेट लें, अगर सबसेट भी मेरी टोपोलॉजी बनती है तो उससे, क्योंकि सबसेट में टोपोलॉजी है तो उस टोपोलॉजी को कहेंगे रिलेटिव टोपोलॉजी या सबस्पेस कहेंगे, एक टोपोलॉजी लें सबसेट ऑफ एक्स लें, देन रिलेटिव टोपोलॉजी टाउ वाई ऑफ वाई इज फैमिली ऑफ दू सबसेट्स ऑफ वाई विच कैन ऑब्टेन बाय इंटरसेक्शन ऑफ मेंबर्स ऑफ टाइस टोपोलॉजी पे एक्स पे जो टोपोलॉजी डिफाइन की गई है और जो सबसेट लिया उन दोनों के इंटरसेक्शन से जो नई टोपोलॉजी बनेगी वो नई टोपोलॉजी मेरी रिलेटिव टोपोलॉजी होगी या सबस्पेस होगी। टा वाई इज इक्वल टू जी जो है वो टा के मेंबर्स को डिनोट करें इंटरसेक्शन सबसेट वाई के साथ करें तो ये मेरी टोपोलॉजी टा वाई है जो वाई सबसेट पर डिफाइन की गई है। टोपोलॉजी का स्पेस वाई टा वाई इज कॉल्ड द सबस्पेस और रिलेटिव टोपोलॉजी फॉर एग्जाम्पल ये सेट एक्स है जिसके अंदर एलिमेंट्स हैं ए बी सी डी ई एंड टा के एलिमेंट्स हैं फाई एक्स ए सी डी बी सी डी, ये मेरे टा के मेंबर्स हैं। सेट एक्स का मैंने सबसेट लिया वाई जिसके एलिमेंट्स हैं ए डी ई, फाइंड रिलेटिव टोपोलॉजी, इस पर रिलेटिव टोपोलॉजी डिफाइन करनी है। सोल्यूशन देखें जिसमें इंटरसेक्शन ऑफ वाई विद ईच मेंबर ऑफ टा एक्स वी शैल फाइंड मेंबर्स ऑफ टा वाई, एक्स इज इक्वल टू ए बी सी डी एंड वाई इज इक्वल टू ए डी, अब ये टा एक्स टोपोलॉजी डिफाइंड होने सेट एक्स इसलिए टा एक्स लिख दिया। अब सेट ए वाई सबसेट का टोपोलॉजी के साथ जब इंटरसेक्शन किया जाएगा देखें कि अब एक्स का इंटरसेक्शन वाई के साथ करेंगे तो वाई आ जाएगा क्योंकि ये सबसेट था तो वाई आ गया, फाई का इसके साथ इंटरसेक्शन करेंगे तो फाई आ जाएगा, ए का इसके साथ इंटरसेक्शन करेंगे तो ए आ जाएगा, इस ओपन सेट सी डी का इसके साथ करेंगे तो डी, ए सी डी का इंटरसेक्शन करेंगे वाई के साथ तो ए डी, बी सी डी का करेंगे तो डी ई आ गया। टा वाई तो अब इन सब को अगर मैं एक कलेक्शन बनाऊँ तो नई टोपोलॉजी डिफाइन करते हैं टा वाई, अब देखें यहाँ वाई फाई ए डी
ए डी डी ई, और टोपोलॉजी बनाने के लिए मैंने ये सेकंड कैसे लिया कि अब देखिए टोपोलॉजी के मेंबर्स तो थे लेकिन अब दोनों का इंटरसेक्शन करें एम्पटी आ जाता है, दोनों का यूनियन करें वो भी सेट में है, लेकिन दोनों का यूनियन करने से वो सेट में नहीं मौजूद था क्योंकि वाई का एलिमेंट्स तो ए डी ई है वो सेट वाई में है, तो दोनों का यूनियन किया ए डी ई वो तो वाई के एलिमेंट्स हैं तो ये तो आएगा ही नहीं। तो ये आप ये है कि अगर कभी जो आपने सारे इंटरसेक्शन करने से जो एलिमेंट्स बनाए हैं नई टोपोलॉजी के, अगर वो टोपोलॉजी नहीं बन रही तो कुछ खुद से उन फिर टोपोलॉजी कंप्लीट करने के लिए खुद से वो सबसेट्स ऐसे लिख सकते हैं जिससे वो टोपोलॉजी बन जाए, लिख सकते हैं ऐसा भी। तो ये मेरी टोपोलॉजी एक नई बन जाती है, रिलेटिव टोपोलॉजी कहेंगे या सबस्पेस भी कह सकते हैं। व्हाट आर वाई इज द सबस्पेस ऑफ एक्स द एक्स थ्योरम है वेरी इंपॉर्टेंट। सबस्पेस ऑफ टोपोलॉजी इज इटसेल्फ अ टोपोलॉजी का स्पेस, सबस्पेस ऑफ टोपोलॉजी वो खुद भी एक टोपोलॉजी का स्पेस होती है, ये टोपोलॉजी का स्पेस या सबस्पेस एक टोपोलॉजी का स्पेस होती है। एजरा पॉइंट आज पता चला कि दो घंटे जो यूनिवर्सिटीज में सर पढ़ाते थे वो कैसे खड़े हो गए, हम तो बैठ बैठ के हमारी दो घंटे की क्लास होती थी यूनिवर्सिटी में, बैठ बैठ के बस हो जाती थी और वो खड़े होकर दो घंटे कैसे पढ़ाते थे। मेरा तो एक घंटा भी अभी कंप्लीट नहीं हुआ और बोल बोल के बस होगी। तो यूनिवर्सिटीज़ में सर मैम्स टीचर्स कैसे करवा लेते थे आज पता चला कि कैसे होता था, मेरे को अभी एक घंटा भी नहीं हुआ। अब पता नहीं एक्चुअली ये प्रॉब्लम है कि मैं जब भी क्लास स्कूल में भी जब मैं पढ़ा रही होती हूँ तो ब्रेक टाइम तो थक जाती हूँ बोल बोल के ना, मुँह ही दर्द करने लग जाता है, बोला ही जा रहा होता, टीचर्स हैरान होते हैं कि वाह टीचर इसका बोलने से मुँह दर्द होता है। अब काफ़ी देर से मैं बोल रही हूँ तो अब हो रही है थकावट भी होना शुरू हो गई है। चले बस ये पढ़ लेते हैं अधूरा पॉइंट, नेक्स्ट कल इंशाल्लाह फिर। अधूरा पॉइंट क्या होता है, लेट्स एस्टाब ये टोपोलॉजी का स्पेस एंड ए भी सबसेट ऑफ एक्स हो, अब पॉइंट एक्स बिलोंग्स टू एक्स इज सेट टू बी अधूरा पॉइंट ऑफ सबसेट ए इफ एवरी नेबरहुड ऑफ एक्स कंटेन्स एटलीस्ट पॉइंट ऑफ ए, जो नेबरहुड है वो सबसेट के पॉइंट को भी कंटेन करे, मतलब दोनों का इंटरसेक्शन करे, नेबरहुड और सबसेट का वो कभी एम्प्टी नहीं आना चाहिए, वो जो एथिडेंट पॉइंट है वो सबसेट के पॉइंट को भी कंटेन, ऐसा नेबरहुड जो सबसेट के पॉइंट को भी कंटेन करता है वो जो मेरा पॉइंट होगा वो अधिरेंट पॉइंट होगा। इंपॉर्टेंट नो सेट ऑफ ऑल अधिरेंट पॉइंट्स कॉल्ड अधिरेंट अधिरेंस कहेंगे, डिनोट बाय ए डी एच ऑफ ए, अधिरेंस ऑफ ए पढ़ते हैं, डिनोट ऐसे किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल ए माइनस सब साइलेंस ए प्लस सब साइलेंस इंटरसेक्शन करें ए के साथ तो नॉन एम्प्टी आना चाहिए। लेट ए इज बिलोंग इज कंटेन्ड इन सेट ऑफ रियल नंबर्स, मैंने सर रियल नंबर्स का सबसेट लिया, फॉर ऑल ए बिलोंग्स टू आर, ए इज कॉल्ड अधिरम पॉइंट इफ़ फॉर ऑल एप्सिलॉन ग्रेटर दैन जीरो, ए माइनस एप्सिलॉन ए प्लस एप्सिलॉन इंटरसेक्शन ए करें तो नॉन एम्प्टी आना चाहिए, तो वो पॉइंट मेरा अधिरम पॉइंट होगा वो सेट ए। मतलब ये आप समझें कि एक रियल लाइन है और एक पॉइंट है वन वन, और इसका मैं अगर ओपन इंटरवल लूँ तो वो इसी सारे जो मेरा जो सेट दिया गया उस सेट में ये सारे पॉइंट आ जाते हैं तो ये मेरा जो वन होगा वो मेरा अधिरेंट पॉइंट होगा और सबसेट में भी वो कंटेन करना चाहिए। एवरी पॉइंट ऑफ ए इज़ एन अधिर, जो सबसेट होता है उसका हर पॉइंट ही अधिरेंट पॉइंट होता है, ऑफ ए का लिमिट पॉइंट जो होते हैं वो इम्प्लाइज करते हैं अधिरेंट पॉइंट, बट अधिरेंट पॉइंट इम्प्लाई नहीं करते लिमिट पॉइंट को, मतलब लिमिट पॉइंट जो होते हैं वो अधिरेंट पॉइंट हो सकते हैं, मतलब अधिरेंट पॉइंट मेरे लिमिट पॉइंट नहीं हो सकते। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, नेक्स्ट इंशाल्लाह फिर कल करेंगे। सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी कर दिया करें, व्यूज़ तो बनते हैं और सब्सक्राइब करें शेयर भी कर दिया करें मेरे फ्रेंड्स के साथ। आज मैंने पूरी कोशिश की थी बहुत अच्छी वीडियो देने की, और सपोर्ट करें, थोड़ी हौसला अफजाई मिलती है, थोड़ी फिर कोशिश होती है कि नेक्स्ट से अच्छा देने की कोशिश की जाए। लाइक जब देखते हैं कि लाइक नहीं किया जा रहा तो फिर